नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके सामने आई हूँ। ये जौंगी हर्रे, बाज़ार में इसको छोटी हर्रे, ये हरे कलर का होता है, बहुत हरा कलर होता है, इतना हरा कि काला दिखता है। इसकी उपयोगिता, यह एक औषधि है। आपको सूखी खांसी में ये निजात पहुँचाता है। सूखी खांसी, अगर आपको बहुत सूखी खांसी है, गले छाती में दर्द हो रहा है या खांसने से पेशाब हो जाता है, मतलब सूखी खांसी है, उसमें क्या करेंगे, इसको घी में, देसी घी में इसको पका लेंगे। पकाने से ये मोटा मोटा हो जाएगा, फूल जाएगा। लाल नहीं करना है, जलाना नहीं है, ये फूल जाएगा, पैसे निकाल देना है। रात को खाना खा के, पानी पी के, गर्म पानी पी के सोते समय इसको आप दांत के तले, जबड़े के तले साइड में रख लेंगे और करवट होकर सो जाएंगे। रात को करवट फेरिए, जैसे सोना है सोइए, जैसे आराम हो जाता है। धीरे धीरे इसका रस आपके अंदर जाएगा। रस जाते जाते सुबह जो रहता है उसको चबा करके आप गर्म पानी पी लीजिए। फिर इसके बाद क्या होगा, आपका बलगम ढीला हो जाएगा और धीरे धीरे 2-3 दिन में ये ठीक हो जाएगा। ज़्यादा नहीं लेना है, सावधानी, बिल्कुल एक लेना है। जय हिंद, जय भारत।